अच्छा, अभी ये सर्किट बोर्ड सारे का सारा ओपन हुआ हुआ है, वर्किंग प्रॉपर्ली कर रहा है। अभी ये मशीन बिल्कुल ऑफ पोजीशन पे सिंपली ऑन की है, ठीक है। यहाँ पे रहे ये तीनों इसके जो जिन कॉइल्स के साथ अटैच होते हैं, ठीक है। और ऊपर अभी मल्टीमीटर मैंने कनेक्ट नहीं किया। अब मल्टीमीटर पे दिखाएं जी। करंट आई है, ये हल्की सी करंट शो हुई है। ये इसका एक पॉइंट है जो अच्छा कामगार है, ठीक है। यानी अभी ये ऑन नहीं है, बेसिकली इतनी करंट नहीं मिल रही कि वो इनलेट वॉल्व को ऑन कर दे। अब ये दूसरा पॉइंट है, इसको ऑन नहीं किया हुआ, सिंपली मशीन ऑन की हुई है लेकिन अभी वर्किंग पोजीशन में नहीं है। इसने यहाँ पे करंट दी हुई है जिसकी वजह से वॉल ऑटोमेटिकली ओपन हो रहा है, ठीक है। असूली तौर पे इसको अभी वोल्टेज 10 से कम रखनी चाहिए थी या ज़ीरो रखनी चाहिए थी, लेकिन ये यहाँ पे शो कर रहा है। तो मेन इशू ये है, मैंने अभी इसको हीट किया है, ठीक है। एक बार इसने प्रॉपर वर्किंग की है लेकिन उसके बाद इसने प्रॉपर वर्किंग नहीं की, ठीक है। ये इशू है इसका।